ना बेसिक नॉलेज आपको। अरे कर क्या रहे हो तुम? तैयारी। मैंने शतरंज कभी नहीं खेला, मैं तो क्रिकेट नहीं देखती। क्या देखती हो तुम? सास बहू का झगड़ा देखती हो स्टार प्लस पे? हैं? देखती क्या हो? ये भी तुमको नहीं पता है? सर्दी जुकाम खांसी में तुलसी का रस दिया जाता है तो एक महिला लिख रही है हमारे दादाजी तो अपनी रम पिला देते थे। मैं पूछूंगा रम से खांसी चली जाती थी? कैसी बातें कर रहे हो? इस दारू में तो दादाजी की प्रॉपर्टी चली गई, रोते रोते दादी चली गई। कम वक्त खांसी क्या चीज है भैया? हिसाब से पढ़ लो, कुछ नहीं रखा इन बातों में। मैंने खुरपे देखे हुए आते हुए हाथों में, बता रहा हूं आपको।